रहमतुल्लाह। ये ना हमारे पाकिस्तानी कौम की अखलाकियात की हद देख लें। मैं ये चने अभी लिए हैं भाई, ये खान साहब हैं। तो मैं खा रहा था पास खड़े होके, एक बंदा आया, खान साहब मैं ना लेके जा रहा हूँ यहाँ से चने, मुफ्ती में उठा के ले गया। ठीक है, यहाँ से ठीक है जी, मैं 2 दाने लैन लगा वहाँ। एक होर आया कि खान साहब मैं 2 दाने लैन लगा। सॉरी, एक ये बंदा एक देखे कि चने सेल का आ रहा है, ठीक है, और हमारी अखलाकियात की ये हद है कि इसको बंदे को भाई खान साहब मैं ला रहे हैं, हाथ मारने की वजह ये से ना भी नहीं रख रहा है। हाँ जी, बराए मेहरबानी अगर ये मैसेज जो भाई सुन रहे हैं मेरे सारे, अपनी है ना इन गंदी हरकतों से बाज आएँ और इनको आप कोशिश करें कोई भी चीज़ है बगैर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस मुबारक किसी भी की चीज़ बगैर इजाज़त इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। ठीक है, तो बगैर पूछे इस तरह हाथ ना मारा करें। ठीक है, और अपनी इन हरकतों की वजह से ही हमारे ऊपर इस तरह के ना गंदे हुक्मरान मौजूद हैं। बाकी अगर किसी को बात बुरी लगे तो माजरत, तो बराए मेहरबानी अपने हाथ को कंट्रोल में रखा करें। इन जैसे जो मेहनत मजदूरी करने वाले बंदे हैं, इनका ख्याल किया करें।